રાજ્યની તમામ શહેરી સંસ્થાઓના કમિશનરો અને ઈઓ ને ગેમ ઝોન નું નિરીક્ષણ અને દેખરેખ રાખવા સૂચના આપવામાં આવી છે રવિવારે કોર્પોરેશન ઝોન ની તપાસ માટે નીકળી હતી જ્યાં માત્ર ખામીઓ જ દેખાતી હતી ગેમિંગ ઝોનમાં સલામતીના માપદંડો નો ભંગ કરીને બાળકોની સલામતી સાથે છેડા કરવામાં આવી રહ્યા હોવાનું જણાવ્યું હતું કેટલાક ઝોન માં સલામતી માટે લગાવવામાં આવેલી હોસ પાઇપ ખૂણામાં હતી તો કેટલીક જગ્યાએ મોટર વડે પાણી વહી જતા પાણીનો પ્રવાહ દેખાતો ન હતો એટલું જ નહીં ગેમ ઝોનમાં જ્વલનશીલ સામગ્રીનો પણ ઉપયોગ થતા જોવા મળ્યો મોટા ભાગના ઝોનમાં ફાયર ફાઇટિંગ સિસ્ટમ કામ કરતી નથી ગ્રેટર મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશનના ફાયર વિભાગે શહેરના અડધો ડઝનથી વધુ ગેમિંગ ઝોનનું નિરીક્ષણ કર્યું હતું અને ખામીઓ જણાતા તેને સીલ કરવામાં આવ્યા હતા शहर 25 થી વધુ નાના મોટા ઝોન નથી જેમાં વીસ ટકા પણ ધોરણો પૂરા થતા નથી આવી સ્થિતિમાં સંચાલકો બાળકોની સુરક્ષા સાથે રમત રમી રહ્યા છે અમે આ ગેમ ઝોનમાં ઝુંબેશ ચલાવીને સલામતીના ધોરણોને ચકાસવાનો પ્રયાસ કરી રહ્યા છીએ गुजरात हादसे के बाद पूरा प्रदेश का सिस्टम सक्रिय हो चुका है और तमाम गेमिंग जोन्स पर जोन्स पर फायर टीमें हैं वो विजिट कर रही हैं अग्निशामक विभाग है वो लगातार विजिट कर रहा है तमाम उपकरणों को देख रहा है कि फायर फाइटिंग सिस्टम किस तरह का है किस तरह से काम करता है क्या पूरे इक्विपमेंट काम कर भी रहे हैं या नहीं कल भी छः जो गेमिंग जोन्स हैं उनको कहीं ना कहीं बंद कर दिया गया था सीज कर दिया गया था आज भी लगातार रेगुलर जो कार्रवाई है राजधानी जयपुर में चल रही है गुजरात हादसे के बाद सरकार की ओर से निर्देश दिए गए थे कि तमाम गेमिंग जोन्स को चेक किया जाए डीसी फायर हमारे साथ मौजूद है उनसे बातचीत करते हैं मैडम कल भी पाँच से छः गेमिंग जोन्स को बंद किया गया था आज फिर आप चेक कर रहे हैं क्या कुछ व्यवस्थाएं मिली है आज फिर से अपन मालवीय नगर जोन के पुनो में हैं और यहाँ अपन देख पा रहे हैं सिस्टम इनका काफ़ी कुछ अच्छा सिस्टम इन्होंने लगा रखा है बाकी अभी अपन एग्जिट का और देख लेते हैं बाकी सारी व्यवस्थाएँ इनकी फायर फाइटिंग सिस्टम है वो काफ़ी हद तक इनका अच्छा है मैडम गुजरात का हादसा राजस्थान में रिपीट ना हो इसके लिए क्या सावधानी रखनी चाहिए तमाम मॉल्स के जो मालिक हैं जहाँ ये गेम्सिंग जोन चल रहे हैं इसी को चलते देखो अपन वैसे तो रेगुलर इनके अपन करते रहते हैं इंस्पेक्शन वगैरह स्पेशली अपन ने इसीलिए फिर से अपन इनका मतलब एक बार विजिट करेंगे सबका जहाँ जहाँ फायर फाइटिंग सिस्टम अपने को अधूरा मिलता है या फिर इस तरीके की कोई सामग्री या कोई मटेरियल ऐसा यूज किया हुआ है जैसे मतलब वुडन प्लाई वगैरह ऐसा कुछ है तो अपन इनको पाबंद करेंगे कि वो फायर प्रूफ ही यूज करें और ऐसा कोई भी मतलब एंट्री और एग्जिट का विशेष ध्यान रखा जाए कि अगर कोई ऐसा कोई हादसा हो भी जाए तो एग्जिट इनका विशेष रूप से मतलब इनको अच्छे कल छः ऐसे गेमिंग जोन को सीज किया था क्या क्या कमी थी उन कल देखो अपन ने छः गेमिंग जोन बिल्कुल सीज किए हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा मटेरियल इस तरीके का यूज़ था ज़्यादातर मटेरियल जो मतलब आगजनी की घटनाओं को बुलावा देने वाला ही उसको अपन कह सकते हैं और वहाँ आपने को एग्जिट का भी कोई प्रॉपर मिला नहीं था और जो फायर फाइटिंग सिस्टम एक्स्ट्रा इनके जितने भी लगे हुए थे वो चालू हालत में नहीं पाए गए आज अभी आप चेक कर रहे हैं मैडम आपसे चाहेंगे एक बार एग्जिट और तमाम जो चीज़ें आप जो देखते हैं कि किसी बिल्डिंग में एग्जिट एंट्री पॉइंट कितने जरूरी हैं फायर फाइटिंग सिस्टम कितना मजबूत होना चाहिए तमाम तरह की चीज़ें देखी जाती है क्या पैरामीटर्स रहते हैं मैडम चेक बिल्कुल सारे पैरामीटर्स के आधार पर अपन अभी देख रहे हैं एंट्री के इनके एग्जिट के कितने इन्होंने गेट रखे हुए हैं और इनके स्मोक डिटेक्टर वगैरह इनके स्पेशली अपन ये भी देख रहे हैं कि वाटर टैंक जो है इनका कितने लीटर का बना हुआ है प्रॉपर प्रेशर से काम भी कर रहा है या नहीं अगर तमाम चीजें ठीक नहीं होती हैं तो सीज की कार्रवाई की बिल्कुल अगर प्रॉपर चीजें नहीं मिलती है मानकों के अकॉर्डिंग यहाँ नहीं मिलता है तो बिल्कुल अपन कार्रवाई हाँ सब ठीक है मैडम विजिट कर रहे हैं हाँ बिल्कुल अभी तक तो सारा सब कुछ ठीक ही नजर आ रहा है पूरे प्रदेश भर में सरकार के डायरेक्शन के बाद तमाम कार्रवाई की जा रही है कई जो गेमिंग जोन्स हैं उनको सीज भी किया गया है लगातार जो टीम है आप देख सकते हैं पूरा जो लवाजमा है नगर निगम ग्रेटर की टीम नगर जोन के पुनों में पहुंची हुई है और तमाम जो पॉइंट्स हैं एंट्री एग्जिट पॉइंट्स उनको देखा जा रहा है किस आ, किस हर लिहाज से परखा जा रहा है फायर फाइटिंग सिस्टम को कि अगर कोई दुर्घटना हो तो किसी को जान ना गंवानी पड़े इन तमाम चीज़ों को जीजो, जीजों चीज़ों की जो जाँच है वो की जा रही है तमाम अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं और लगातार जो 45 डिग्री से ऊपर का जो टेम्परेचर राजधानी जयपुर में हो रहा है उस टेम्परेचर में लगातार जो निगम के अधिकारी हैं वो यहाँ पर तमाम बिल्डिंग्स का जायजा ले रहे हैं और पूरी तरह से आगजनी की घटना कहीं नहीं हो इस तमाम चीज़ों का चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तमाम जो पा... संसाधन है वो निगम की टीमों द्वारा देखे देखे जा रहे हैं क्योंकि जिस तरह का अगर किसी बिल्डिंग में फायर फाइटिंग सिस्टम ठीक होता है तो कहीं ना कहीं आग की घटना हो भी जाए तो लोगों को जान गंवानी नहीं पड़ती है कैमरा पर्सन मनोज के साथ विष्णु शर्मा इंडिया न्यूज जयपुर